In our last lecture, we had already studied all the basic concept related to thermodynamics. Thermodynamics के सारे basic concept हमने समझा दिए थे और ढेर सारे process, thermodynamic functions, thermodynamic quantities, उन सभी के बारे में और first law of thermodynamics भी हमने समझ लिया था. मैं exactly वहीं से continue करता हूँ and I will continue with thermochemistry. Now, in this topic, in this chapter, thermochemistry, we deal with thermodynamic aspect of any chemical reaction. Here, we'll study thermodynamic aspect of chemical reaction. Means, the heat transferred during any chemical reaction, heat absorbed during any chemical reaction, or heat liberated during any chemical reaction, that would be our concern in this chapter. It's thermodynamic aspect of chemical reaction. Based on the thermodynamic behavior, any chemical reaction may be categorized in two categories. Either we will call a reaction an exothermic reaction or we will call it an endothermic reaction. Exothermic reaction means any reaction during which heat is liberated. Exothermic reactions means the reaction during which heat is liberated, while another category is endothermic reaction. Heat is liberated during exothermic reaction, and the another category is endothermic reaction. Reaction is termed as endothermic if heat is absorbed during the reaction. Heat is absorbed during the reaction. We used to say most of the cooking process, जो हम घर में खाना बनाते हैं, जिसमें हम heat generally देते हैं, we used to heat the food. Most of the cooking process is endothermic process. While any combustion process, any oxidation process, generally that is exothermic process. So based on this thermodynamic behavior, reaction may be categorized in this two category. Now, सबसे पहले हम इस चैप्टर में सीखेंगे about the concept of thermochemical equation. Thermochemical equation. We used to say any equation that suggests us thermodynamic change along with chemical change would be termed as a thermochemical equation. कोई सी भी ऐसी equation जिसमें हमें chemical change के साथ साथ thermodynamic change भी दिखता हो, जिसमें heat absorbed और heat liberated भी दिख रही हो, that is termed as thermochemical equation. मैं इसी समय thermochemical equation लिखने का एक तरीका दिखाता हूं. This is one of the way of writing thermochemical equation. Observe it. A plus B gives you C plus D plus heat. This is one of the method of writing thermochemical equation. A plus B gives you C plus D plus heat. Observe that A and B are the two reactants. They are reacting to give you product C and D along with heat mentioned on the product side. It means heat is one of the product. It means heat is liberated. It means heat is formed during the reaction.
This is one of the way of representing any exothermic reaction. इस तरीके से हम किसी एक्सोथर्मिक रिएक्शन को लिख सकते हैं और आई मे राइट इट लाइक दिस पी प्लस क्यू प्लस सम हीट गिव्स यू आर प्लस एस ऑब्जर्व दिस रिएक्शन हियर पी एंड क्यू दे आर द टू रिएक्टेंट दे आर रिएक्टिंग अलोंग विद द एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट हीट इज बीइंग एब्जॉर्ब्ड एंड PQ along with some heat is giving you the product R and S. Once again, here also we can see a chemical change. Chemical change to ek dikhi raha hai, P or Q ki reaction ho rahi hai, R or S ban raha hai. Aur iske saath mein hume thermodynamic change bhi dikh raha hai. Hume yah bhi samajh mein aa raha hai ki heat absorb ho rahi hai. This is the way we may represent any endothermic reaction. This is one of the method of writing a thermochemical equation. मगर इस method को लिखते से ही मैं यह बात बता देता हूं This is a rejected method of writing thermochemical equation. IUPAC had rejected this method for writing this way of writing thermochemical equation. Thermochemical equation ko likhne ka yah ek rejected tarika hai. Once again, why we had rejected it? In fact, this is conceptually a wrong method of writing thermochemical equation. Isme ek major conceptual mistake. Hum sabse pehle us conceptual mistake ko point out karte hain. Dekhiye, observe This is an addition sign, plus sign. Plus sign की एक खास बात होती है कि plus sign के दोनों तरफ जो physical quantities होती हैं, उनका physical significance same होना चाहिए. दो अलग-अलग physical significance वाली quantities के बीच में हम addition sign नहीं लगा सकते. इस addition sign के इस तरफ तो एक reactant D mentioned है. और इस तरफ हीट मेंशन्ड दिस आर द टू क्वांटिटीज हैविंग डिफरेंट फिजिकल सिग्निफिकेंस हीट इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी हीट एनर्जी का एक रूप है व्हाइल डी इट्स अ मैटर इट हैव गॉट सम मास इट हैव गॉट सम इनर्शिया व्हाइल हीट इज नॉट अ मैटर हीट कोई मैटर नहीं है इसके पास ना कोई मास है ना कोई इनर्शिया इस तरह से दो अलग अलग क्वांटिटीज के बीच में एडिशन साइन लगाना और प्रोडक्ट के साथ हीट को एडिशन करते हुए लिखना यह कंसेप्चुअली गलत है द सेम थिंग हियर रिएक्टेंट के साथ में हीट ऐड करी हुई दिखाई जा रही है प्लस साइन के दोनों तरफ दो अलग अलग फिजिकल क्वांटिटीज यह गलत कंसेप्ट है यह इक्वेशन को लिखने का गलत तरीका है एक और इस तरीके में गड़बड़ी है भाई केमिकल इक्वेशन सेम हो सकती है मगर उस केमिकल इक्वेशन को उस केमिकल रिएक्शन को यदि अलग अलग कंडीशन पर करा जाए तो उस केमिकल रिएक्शन के दौरान थर्मोडायनामिक चेंज जो होता है जो हीट लिबरेट होती है जो हीट एब्जॉर्ब होती है दैट मे वेरी मैं एग्जांपल बताता हूं हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन गिव्स यू H2O हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन गिविंग यू H2O नाउ दिस इज अ केमिकल रिएक्शन क्या इस केमिकल रिएक्शन के दौरान हमेशा जो हीट लिबरेट होती है वो सेम होती है नहीं हम कहते हैं कंडीशन के बदल जाने से हीट लिबरेटेड बदल जाती है यदि यह H2O लिक्विड स्टेट में बनाया जाता है फाइनली आप वाटर बनाते हो तो हीट लिबरेटेड कुछ और होगी और यदि फाइनली आप आइस बनाते हो तो हीट लिबरेटेड कुछ और होगी और यदि आप फाइनली स्टीम बनाते हो वेपर्स बनाते हो तो हीट लिबरेटेड कुछ और होगी
हम कहते हैं कंडीशंस के बदल जाने से, टेम्परेचर कंडीशन के बदल जाने से, प्रेशर कंडीशन के बदल जाने से, फिजिकल स्टेट के बदल जाने से, रिएक्टेंट प्रोडक्ट के फिजिकल स्टेट के बदल जाने से, किसी भी रिएक्शन के दौरान थर्मोडायनामिक चेंज जो हो रहा है, जो उसमें हीट एब्जॉर्ब हो रही है या जो हीट लिबरेट हो रही है, दैट वुड चेंज. फॉर एग्जाम्पल, हम कोयला जलाते हैं, हम कोयला जलाते हैं और हीट ऑब्टेन करते हैं. अब खास बात यह है कि यदि इस जगह पर, इस रूम में मैं कोयला जलाता हूं तो हीट लिबरेटेड कुछ और होगी, और उसी कोयले को यदि मैं लेह लद्दाख में जाकर जलाऊं जहां पर टेम्परेचर काफी कम होता है, नेगेटिव टेम्परेचर होता है, वहां पर जाके यदि कोयला जलाया जाए तो उसी कोयले के जलने के दौरान हीट लिबरेटेड चेंज हो जाती है, क्योंकि टेम्परेचर कंडीशन चेंज हो गई, प्रेशर कंडीशन चेंज हो गई. मीन्स फिजिकल कंडीशन के बदल जाने से, एम्बियंट कंडीशन के बदल जाने से, ये हीट लिबरेटेड या हीट एब्जॉर्ब्ड बदल जाती है. नाउ द प्रॉब्लम इज, फॉर द सेम केमिकल चेंज वी वुड बी राइटिंग इनफाइनाइट थर्मोकेमिकल इक्वेशंस. एक ही केमिकल चेंज के लिए हम थर्मोकेमिकल इक्वेशन इनफाइनाइट लिखेंगे. किसी कंडीशन पर A प्लस बी गिविंग यू सी प्लस जी प्लस 10 जूल एनर्जी निकली, तो किसी कंडीशन पर 11 जूल, तो किसी कंडीशन पर 12 जूल. इस तरह से कंडीशन के बदल जाने से जब हीट एब्जॉर्ब या हीट लिबरेटेड बदलेगी तो थर्मोकेमिकल इक्वेशन भी आपको अलग अलग लिखना पड़ेगी. इस तरह से आप एक ही केमिकल चेंज के लिए ढेर सारी थर्मोकेमिकल इक्वेशन लिखते रहेंगे. यह दूसरी समस्या है इस तरह से थर्मोकेमिकल इक्वेशन लिखते समय. विथ ऑल दैट प्रॉब्लम IUPAC हैड डिसाइडेड टू रिजेक्ट दिस मेथड ऑफ राइटिंग थर्मोकेमिकल इक्वेशन. दिस वॉज अ प्रिमिटिव मेथड. दिस मेथड हैड बीन यूज्ड अर्लियर बाय द साइंटिस्ट, बट नाउ no author, no scientist, no chemist use this method of writing thermochemical equation. We need a better method, a better concept to write thermochemical equation. हमें इस concept को सही करना होगा. देखिए, at this stage, at this junction, I am introducing a new thermodynamic quantity. I'll call it enthalpy. I'll denote it by H. द सिचुएशन इज, मुझे थर्मोकेमिकल इक्वेशन लिखना है. थर्मोकेमिकल इक्वेशन लिखने के लिए एक मेथड में रिजेक्ट कर चुका हूं और मैं कोई और बेहतर मेथड ढूंढ रहा हूं. उस बेहतर मेथड को ढूंढने के लिए मैंने थर्मोकेमिस्ट्री स्टार्ट करते समय एक नई थर्मोडायनामिक क्वांटिटी इंट्रोड्यूस करी है. वी विल कॉल इट एंथैल्पी. और इधर मैं एक बात बता दूं, this term enthalpy, this thermodynamic quantity called enthalpy would be used only in thermochemistry. इसका इस्तेमाल सिर्फ thermochemistry में ही करा जाएगा, and only to write thermochemical equation. This particular term enthalpy would be used to study the thermodynamic aspect of any chemical reaction and nowhere else. इसके अलावा इस enthalpy term का इस्तेमाल शायद और कहीं नहीं होता है. हम physics में ढेर सारी heat पढ़ते हैं, thermodynamics पढ़ते हैं, मगर physics में heat और thermodynamics पढ़ते समय कहीं पर भी यह enthalpy term appear नहीं होती है. और chemistry में thermochemistry पढ़ते समय यह term
हर इक्वेशन में इस्तेमाल होती है, हर थर्मोकेमिकल इक्वेशन में इस्तेमाल होती है. देखिए व्हाट इज दिस एंथैल्पी. लेट्स रिकॉल हाउ वी हैड कंसेप्चुलाइज्ड इंटरनल एनर्जी. मैंने इंटरनल एनर्जी की डेफिनेशन लिखवाई थी, इंटरनल एनर्जी की डेफिनेशन बताई थी. डू एनीबडी रिमेंबर हाउ वी हैड कंसेप्चुलाइज्ड इंटरनल एनर्जी. इसी समय पेजेस टर्न कीजिए, पेजेस टर्न करके देखिए कि हमने इंटरनल एनर्जी को कैसे डिफाइन करा था. सम टोटल ऑफ ऑल द एनर्जीज दैट सम टोटल ऑफ ऑल द एनर्जीज. एक और बात बोलिए, हाउ वी हैड कंसेप्चुलाइज्ड इंटरनल एनर्जी. सम ऑफ ऑल दोस एनर्जी इज द टेंपरेचर ऑफ सिस्टम. दैट्स परफेक्ट. मैंने इंटरनल एनर्जी को डिफाइन ऐसे करा था, इट्स सम टोटल ऑफ ऑल दोस एनर्जीज विच गवर्न टेंपरेचर ऑफ सिस्टम. देखिए किसी भी सिस्टम के पास, वह चाहे सॉलिड सिस्टम हो, चाहे लिक्विड सिस्टम हो, चाहे गैसियस सिस्टम हो, उसके पास तरह तरह की एनर्जीज होती है. वी नो मोर देन 20 टाइप्स ऑफ एनर्जी दैट अ सिस्टम में पजेस. मगर कुछ एनर्जी ऐसी हैं जिनके बढ़ा देने से सिस्टम का टेम्परेचर बढ़ जाता है और उनके कम कर देने से सिस्टम का टेम्परेचर कम हो जाता है. All those energy would be included in internal energy. Internal energy is sum total of all those energy which govern temperature of the system. अब मैंने साथ में यह भी बोला था, it's impossible to determine absolute value of internal energy of any system at any state. किसी भी system का किसी भी स्टेट पर इंटरनल एनर्जी की एब्सोल्यूट वैल्यू आप कभी भी डिटरमाइन नहीं कर सकते. फॉर एग्जांपल यदि मैं आपसे कहूं कि इस चौक की इस समय पर इंटरनल एनर्जी कितनी है, नहीं बताया जा सकता, एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं बताई जा सकती. बट वन कैन ऑलवेज डिटरमाइन चेंज इन इंटरनल एनर्जी. और चेंज इन इंटरनल एनर्जी के लिए हमने एक्सप्रेशन लिखे भी थे, एम एस डेल्टा टी फॉर एनी सॉलिड और लिक्विड और एनसीवी डेल्टा टी फॉर एनी गैस. अब मैं कहता हूं जब कोई केमिकल रिएक्शन होती है, एनी टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन, जैसे मैंने बताया कोयले का जलना, कागज का जलना, पेट्रोल का जलना, या मिल्क का कर्ड में कन्वर्जन होना, या एग का बॉइल होना, ऑल दिस आर केमिकल रिएक्शंस. इन सभी फिनोमेना के दौरान केमिकल रिएक्शन होती है. फॉर एग्जाम्पल बटर का घी में कन्वर्जन, द कन्वर्जन ऑफ बटर इंटू ऑइल और एडिबल ऑइल. तो ऑल दिस आर द केमिकल रिएक्शन. इन सभी केमिकल रिएक्शन के दौरान इंटरनल एनर्जी तो चेंज होती ही है. रिएक्टेंट की एनर्जी कुछ और होती है, प्रोडक्ट की एनर्जी कुछ और होती है, इंटरनल एनर्जी में तो चेंज आता ही है. इंटरनल एनर्जी के साथ साथ एक और एनर्जी है जो केमिकल रिएक्शन के दौरान चेंज होती है, जिसे हमने अभी तक इंटरनल एनर्जी में सिर्फ इसलिए अकाउंट नहीं करा because that does not affect temperature, but definitely that energy also change during chemical reaction, and that energy is PV energy, the energy possessed by the system due to its pressure and volume. हम कहते हैं यदि हमारे सिस्टम में कोई गैस है, सॉलिड या लिक्विड में कोई गैस है, तो उस गैस का प्रेशर होता है, उस गैस का वॉल्यूम होता है, उस गैस का प्रेशर और वॉल्यूम के होने से
उस गैस के पास पीवी एनर्जी होती है. पीवी एनर्जी इज पजेस्ड, पीवी एनर्जी इज द एनर्जी पजेस्ड बाय एनी गैसियस सिस्टम ड्यू टू इट्स प्रेशर एंड वॉल्यूम. हम कहते हैं केमिकल रिएक्शन के दौरान पीवी एनर्जी में चेंज आता है. कई बार रिएक्शन के दौरान गैसेस बन जाती है और कई बार रिएक्शन के दौरान गैसेस कन्वर्ट होकर सॉलिड और लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है. फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने कहा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन. हाइड्रोजन भी गैस है और ऑक्सीजन भी गैस है. ये दोनों आपस में रिएक्ट कर गई और वहां पर लिक्विड वाटर बन गया. अब आप जरा देखिए, इधर हाइड्रोजन जो गैस है, इट वुड बी ऑक्यूपाइंग लार्ज वॉल्यूम. ऑक्सीजन विच इज ऑल्सो अ गैस, दिस वुड बी ऑल्सो ऑक्यूपाइंग लार्ज वॉल्यूम. हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का न केवल लार्ज वॉल्यूम होएगा बट ऑल्सो दे वुड बी एक्सर्टिंग लार्ज प्रेशर. यह दोनों गैसेस आपस में रिएक्ट कर गई और इन दोनों गैसेस के रिएक्ट हो जाने से जब लिक्विड वाटर बना तो वॉल्यूम एकदम से कम हो गया, ऑलमोस्ट जीरो, नेग्लिजिबल वॉल्यूम खत्म हो गया. हम कहते हैं एक मोल हाइड्रोजन, एक मोल ऑक्सीजन, हाफ मोल ऑक्सीजन. यदि हम एनटीपी पर बात करें तो 22.4 लीटर ऑक्सीजन हमने ली और 11.2 लीटर हमने ऑक्सीजन ली, तो टोटल वॉल्यूम हमने 33 लीटर्स लिया. 33 लीटर्स का यह वॉल्यूम, यह गैसेस आपस में रिएक्ट करी और वहां पर एक मोल वाटर बन गया. एक मोल वाटर मींस 18 ग्राम्स वाटर मींस 18 ml वाटर. नाउ ऑब्जर्व हाउ वॉल्यूम ऑफ दिस सिस्टम हैड डिक्रीज्ड. नॉट ओनली वॉल्यूम हैड डिक्रीज्ड बट ऑल्सो द प्रेशर हैड डिक्रीज्ड. हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का ढेर सारा वॉल्यूम था, बहुत ज्यादा प्रेशर था, आपस में रिएक्ट करके अब ना तो कोई खास वॉल्यूम बचा ना कोई खास प्रेशर बचा. हम कहते हैं इनिशियली हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के पास इंटरनल एनर्जी तो थी, मगर इंटरनल एनर्जी के साथ साथ इसके पास कुछ पीवी एनर्जी थी. द एनर्जी ड्यू टू इट्स प्रेशर, ड्यू टू इट्स वॉल्यूम, वह पूरी की पूरी पीवी एनर्जी, वह सारी पीवी एनर्जी खत्म हो गई. अब जब वाटर बना तो ना प्रेशर है ना वॉल्यूम. हम कहते हैं केमिकल रिएक्शन के दौरान इंटरनल एनर्जी तो चेंज होती ही है, साथ साथ में इस तरह से पीवी एनर्जी भी चेंज हो जाती है. और जब हम किसी केमिकल रिएक्शन के दौरान थर्मोडायनामिक चेंज को देखेंगे तो उस थर्मोडायनामिक चेंज को देखते समय हमें इंटरनल एनर्जी के चेंज को भी देखना होगा और पीवी एनर्जी के चेंज को भी देखना होगा. इन ऑर्डर टू अकाउंट फॉर दिस वी आर इंट्रोड्यूसिंग दिस क्वांटिटी एंथैल्पी. दिस एंथैल्पी इज डिफाइंड एज सम ऑफ इंटरनल एनर्जी एंड पीवी एनर्जी ऑफ एनी सिस्टम. Enthalpy is defined as internal energy plus PV energy of system. It is the sum of internal energy and PV energy of the system. Now, I may rewrite it like this.
This enthalpy H is internal energy is denoted by E, and PV energy of any system is always equal to P into V. PV energy of any system is always equal to P into V. Pressure into volume is PV energy of any system. So, we used to write enthalpy H is equal to E plus PV. This is enthalpy H of the system. We also call it gross energy content of system. This is also called gross energy content. But once again, I'll say, जैसे internal energy की absolute value आप कभी भी नहीं बता सकते, किसी भी system की किसी भी state पर internal energy नहीं बताई जा सकती, बिल्कुल उसी तरह से हम कहेंगे किसी भी system की किसी भी state पर enthalpy नहीं बताई जा सकती. You can never determine, you can never measure the absolute value of enthalpy of any system at any state. But one can always determine the change in enthalpy of the system during any process. सिस्टम के साथ यदि कोई प्रोसेस होता है तो उस प्रोसेस के दौरान एंथैल्पी चेंज डिटरमाइन जरूर करा जा सकता है. फॉर एग्जांपल, कोई सिस्टम इनिशियली स्टेट वन पर है, कोई सिस्टम इनिशियली स्टेट वन पर है, इसका एंथैल्पी है इनिशियली एच वन. इस सिस्टम के साथ कोई प्रोसेस होता है. The process may be physical, the process may be chemical. It means उसके साथ कोई physical change भी हो रहा हो सकता है और उसके साथ में कोई chemical change भी हो रहा हो सकता है. किसी भी तरह का process हो, यह system finally state 2 पर चले जाता है और इसकी enthalpy हो जाती है S2. हम ना तो H1 की एब्सोल्यूट वैल्यू कभी भी बता पाएंगे, ना ही हम H2 की एब्सोल्यूट वैल्यू कभी भी बता पाएंगे, बट वन कैन ऑलवेज डिटरमाइन द चेंज इन एंथैल्पी व्हिच इज फाइनल एंथैल्पी माइनस इनिशियल एंथैल्पी, H2 माइनस H1. H1 वुड बी E1 प्लस P1 V1, H2 इज E2 प्लस P2 V2. And delta H is H2 means E2 plus P2 V2 minus H1 means E1 plus P1 V1. E1 plus P1 V1. The H2 minus H1. Change in enthalpy is E2 minus E1. Plus P2 V2 minus P1 V1, or this delta H is delta E plus delta PV. We used to say absolute enthalpy determine नहीं करी जा सकती, but one can always determine change in enthalpy by this expression. Delta H is equal to delta E plus delta PV. Now, this is a most generalized expression.
it is applicable for any physical or chemical process. This is the most generalized equation, and it's applicable for any physical or chemical process. Now, हम कहते हैं हमारे चारों तरफ होने वाली अधिकतर केमिकल रिएक्शन, मोस्ट ऑफ द केमिकल रिएक्शन अकरिंग ऑल अराउंड अस, दे आर एट कॉन्स्टेंट प्रेशर. दे आर एट कॉन्स्टेंट प्रेशर मीन्स दे आर आइसोबारिक प्रोसेस. मेरे इस बात को समझेंगे, केमिकल रिएक्शन तो काफी सारी होती है, मगर हमारे चारों तरफ होने वाली अधिकतर केमिकल रिएक्शन जो ओपन में हो रही है, जैसे इस कमरे में कोयले का जलना, एलपीजी गैस का कंबस्टन हमारे घरों में, जैसे सनलाइट में प्लांट्स का फोटोसिंथेसिस प्रोसेस, सच टाइप ऑफ प्रोसेस जो हमारे आसपास हो रहे हैं जो केमिकल प्रोसेस है, जैसे द कन्वर्जन ऑफ कर्ड इंटू मिल्क, जनरली हम ओपन वेसल में ही करते हैं, सच ए टाइप ऑफ प्रोसेस, वी से दैट ड्यूरिंग द प्रोसेस प्रेशर इज कॉन्स्टेंट. इन सभी प्रोसेस के दौरान प्रेशर कॉन्स्टेंट है एंड दे आर आइसोबारिक प्रोसेस. मैं ऐसे आइसोबारिक प्रोसेस के लिए इस एक्सप्रेशन में से जो डेल्टा पीवी लिखा है, P कांस्टेंट होने की वजह से डेल्टा साइन से बाहर आ जाएगा, मैं इस तरह से लिखता हूं, फॉर मोस्ट केमिकल रिएक्शन अकरिंग अराउंड अस, अकरिंग अराउंड अस. Pressure remain constant. Hence, isobaric. हम कहते हैं P1 is equal to P2 is equal to P. P1, P2 बराबर, और हम कहेंगे डेल्टा H इज इक्वल टू डेल्टा E प्लस P डेल्टा V. फॉर मोस्ट केमिकल रिएक्शन अकरिंग अराउंड अस, जो कि कॉन्स्टेंट प्रेशर पर चल रही है, और कॉन्स्टेंट प्रेशर की वजह से डेल्टा पीवी से पी बाहर आ जाएगा और पी डेल्टा वी हो जाएगा. अब क्या अब आप इसी समय पेजेस टर्न करके देखेंगे? आइसोबारिक प्रोसेस के लिए पी डेल्टा वी होता क्या है? आइसोबारिक प्रोसेस के लिए व्हाट इज पी डेल्टा वी फॉर एनी आइसोबारिक प्रोसेस? दिस इज वर्क डन. फॉर आइसोबारिक प्रोसेस पी डेल्टा वी इज डब्ल्यू, दैट इज वर्क डन. This is work done by system.
first law of thermodynamics, zara dhyan se dekhiye. By first law of थर्मोडी, हमने फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडी किस तरह से लिखा है जरा देखिए. सम हीट इज गिवन टू द सिस्टम, डेल्टा क्यू ऑफ सिस्टम प्लस वर्क डन बाय सराउंडिंग इज डेल्टा ई ऑफ सिस्टम. दिस इज फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स जो हमने लिखा हुआ है. आई मे री राइट दिस फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स इन दिस मैनर. डेल्टा क्यू ऑफ सिस्टम मीन्स हीट ट्रांसफर बाय सिस्टम इज इक्वल टू डेल्टा ई माइनस वर्क डन बाय सराउंडिंग. अब For a reversible isobaric process, के लिए हम कहेंगे जो work done by system है, ये जो work done by system मैंने लिखा था, this is minus of work done by surrounding. Hence, I may write delta Q of system is delta E or minus of work done by surrounding की जगह पर मैं लिख सकता हूं work done by plus work done by system or this is equal to P delta V for any isobaric process. अब मैं अल्टीमेटली कंक्लूड कर दूंगा. डेल्टा एच इज इक्वल टू डेल्टा ई प्लस पी डेल्टा वी. डेल्टा ई प्लस पी डेल्टा वी इज डेल्टा की मीन्स आई से चेंज इन एंथैल्पी इज इक्वल टू हीट ट्रांसफर्ड during any chemical reaction occurring around us. For chemical reactions occurring around us. The final conclusion is For most of the chemical reaction occurring around us, whatever is heat transferred, that is change in enthalpy. हमारे चारों तरफ होने वाली reaction में जो भी कुछ heat transfer होती है, वह system की change in enthalpy होती है.